ख़वातीन व हज़रात, वेलकम करते हैं आपका पाकिस्तान क्रिकेट सर्कस में। मैच कुछ ही देर में शुरू होने वाला है और हमें उम्मीद है कि पहले की तरह आज भी हमारे प्लेयर ड्रामा बहुत और क्रिकेट कम खेलेंगे। तो चलिए चलते हैं रोस्ट की पिच रिपोर्ट की तरफ। लेडीज एंड जेंटलमैन, तो ये है वो पिच जहाँ कुछ देर बाद सैम अयूब, जिसे बेबी एबी भी कहा जाता है, वो या तो अपना तारीख़ ढक देंगे या तो मशरक़ की तरफ देखते हुए मगरिब की तरफ 2 छक्के लगाएंगे और वापस पवेलियन में आराम फरमाएंगे। फिर हारिस भाई अपनी यूट्यूब शॉर्ट्स के लिए 1-2 पोजेस देंगे और वो भी वापस चलते बनेंगे। उसके बाद आएगी आगा साहब की बारी, जिनकी डिक्शनरी में स्ट्राइक रोटेट का मतलब है च्युइंगम चबाना और एग्रेशन का मतलब है खाली बल्ला घुमाना। फिर बॉलिंग में इस पिच की शान बढ़ाने आएंगे शाहीन शाह, जिनका पहला ओवर या तो 150 की स्पीड से निकल जाएगा या 250 की स्पीड से बाउंड्री के पार जाएगा। और बाकी के 3 ओवर भाई क्या ही वर्ल्ड क्लास पिटाई होगी इनकी। पाकिस्तान और इंडिया का मैच, ये वो मैच है जो फैमिली काउंटर में तो गिना ही नहीं जा सकता, क्योंकि अगर फैमिली के साथ बैठकर ये मैच देखने लगे तो 2-3 ओवर के बाद मैच देखने के लिए टीवी ही बाकी नहीं रहेगा। बाकी आप समझ ही गए होंगे। ये वो वाहिद स्पोर्ट्स मैच है जो स्टेडियम में कम और हमारे न्यूज़ चैनल पर ज़्यादा खेला जाता है। और इस मैच में हम पाकिस्तानियों का बैड लक ब्रांड एम्बेसडर बना हुआ है ये तोता, क्योंकि जब भी इसने पाकिस्तान का झंडा उठाया है उस ही दिन पाकिस्तान मैच हारा है। तो अगर अगली बार क्रिकेट खेलने हो तो सबसे पहले इस तोते को अरेस्ट करें, उसके बाद क्रिकेट का सोचेंगे। तो हमने तो अपना काम कर दिया और इस तोते को अरेस्ट कर लिया, लेकिन क्या अगला मैच हम जीतेंगे? इसकी गारंटी तो अभी भी हम नहीं दे सकते, क्योंकि मैच इस दम से नहीं टैलेंट से जीती जाती है और हमारे क्रिकेट बोर्ड ने तो टेका उतार रखा है टैलेंट को ज़ाया करने का। मिसाल के तौर पर मोहम्मद आसिफ और आबिद अली आपके सामने है, और ऐसे कई और नाम जिनको इवन गिनना भी पॉसिबल नहीं है, वो हमारे क्रिकेट बोर्ड की बदौलत ज़ाया हो चुके हैं। लेकिन अब ये जो प्लेयर है, ये जो टीम है, ये आपकी टीम है और हमारी टीम है, ये पाकिस्तान की टीम है। तो जैसा भी उन्हें सपोर्ट करे और कम से कम पहले की तरह उम्मीद बनाए रखे कि अगला मैच हम जीतेंगे। लेकिन ये इंश्योर कर ले और अपने घर वाले से स्टॉम्प पेपर पर ये लिख कर ले कि अगली बार कोई टीवी नहीं तोड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट रोस्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।